ओ नो बच्चों, देखो ये क्या हुआ। आज ना हमारे यहाँ चोर आए थे और चोर आए हमारे जानवरों को टक्कर मार के हमारे सारे जो खिलौने थे ना वो सारे खिलौने ले गए। तो बच्चों चलो अब हम अपने मॉन्स्टर ट्रक से चोरों का पीछा करते हैं। चलो बच्चों जल्दी से ये जो मॉन्स्टर ट्रक है ना इसको लेके हम चलते हैं और चोरों का पीछा करते हैं, अपने खिलौने लेके आते हैं। अरे बच्चों देखो, हम अपने मॉन्स्टर ट्रक को थोड़ा सा ही आगे लेके आए थे चोरों के पीछे। देखो यहाँ पे चोरों ने ये क्या किया है। लगता है बच्चों चोरों ने हमारे खिलौनों को ना यहाँ मिट्टी में दबा दिया है। देखो बच्चों यहाँ कुछ देखने को मिल रहा है ना, आप लोगों को यहाँ कुछ दिख रहा है ना। तो बच्चों चलो जल्दी से हम इसके ऊपर से मिट्टी हटा के देखते हैं कि ये चोरों ने हमारे किस खिलौनों को यहाँ पर मिट्टी में दबा दिया है। तो यहाँ पे हम जल्दी जल्दी से सारी मिट्टी को हटा देते हैं। ओ बच्चों देखो, ये तो हमारी स्कूल बस है। अरे बच्चों चोरों ने हमारी स्कूल बस को मिट्टी में दबा दिया था। कितनी प्यारी स्कूल बस है। अब बच्चों अगर हम जल्दी से नहीं आते तो ये चोर हमारी स्कूल वैन को मिट्टी में दबा गए होते और हमें हमारी स्कूल बस मिलती भी नहीं। तो अब हमें हमारी स्कूल बस मिल गई है, हमने मिट्टी से निकाल लिया है इसे। तो बच्चों अब हम इसका क्या करें। तो ऐसा करते हैं बच्चों, ये जो स्कूल बस है ना इसको हम यहीं पे रख देते हैं और आगे देखते हैं बच्चों यहाँ मिट्टी में कुछ और हमारा खिलौना चोरों ने दबाया है या फिर नहीं। तो आप लोगों को कुछ दिख रहा है बच्चों। अरे बच्चों देखो यहाँ पे ये टायर नजर आ रहा है। अब ये किसका टायर है। तो चलो बच्चों इसके ऊपर से भी हम यहाँ से मट्टी हटा के देखते हैं और देखते हैं चोरों ने हमारे किस खिलौनों के यहाँ पे दबा के रख दिया है मिट्टी में। तो जल्दी जल्दी से हम सारी मिट्टी हटा लेते हैं। ओ बच्चों देखो, ये तो हमारा मिनी ट्रक है। अरे बच्चों चोरों ने हमारा मिनी ट्रक यहाँ मिट्टी में दबा दिया था। अरे बच्चों चोरों ने इस ट्रक को देखो, मिनी ट्रक को ना मिट्टी में दबा दिया था जो हमने निकाल लिया है। अब इसको हम यहाँ पर अपने मॉन्स्टर ट्रक में रख देते हैं और ये जो स्कूल बस है ना इसको भी हम मॉन्स्टर ट्रक में रख देते हैं। अरे बच्चों ये जो मिनी ट्रक है ना इसको इसको इधर रखते हैं, अच्छे से रख जाएगा ना ट्रक में। तो देखो बच्चों हमने अपनी दोनों गाड़ियों को यहाँ पर मॉन्स्टर ट्रक में रख दिया। अब बच्चों यहाँ पे आगे देखो कुछ देखने के लिए मिल रहा है क्या। चोरों ने हमारा कोई और खिलौना भी मिट्टी में दबा दिया है क्या। देखो देखो बच्चों यहाँ कुछ आपको देखने के लिए मिल रहा है ना, यहाँ आप लोगों को दिख रहा है कुछ यहाँ पे चोरों ने दबाया है। देखो हम जल्दी जल्दी से इसकी भी मिट्टी हटा के देखते हैं चोरों ने क्या दबाया है। अरे बच्चों देखो ये तो अपना मिनी एरोप्लेन है। अरे बच्चों ये चोरों ने तो हमारे मिनी एरोप्लेन को भी मिट्टी में दबा दिया था। देखो बच्चों कितना प्यारा एरोप्लेन है, कितना अच्छा एरोप्लेन है ना बच्चों। तो अब हम क्या करें बच्चों, ये देखो चोरों ने तो इसे दबा दिया था। अब हम इस एरोप्लेन को भी अपने मॉन्स्टर ट्रक में रख लेते हैं। अच्छे से जो एरोप्लेन है ना इसको हम यहाँ पे नहीं बन रहा, यहाँ आगे रख लेते हैं। देखो हमने एरोप्लेन को अपने मॉन्स्टर ट्रक में रख लिया है। अब बच्चों देखो यहाँ पे चोरों ने कुछ और खिलौना हमारा दबा के रखा है क्या। तो यहाँ मुझे तो नहीं दिख रहा है बच्चों। अब हम आगे चलते हैं चोरों के पीछे। तो बच्चों चलो हम अपने मॉन्स्टर ट्रक को लेके चोरों के पीछे चलते हैं, वरना चोर आगे निकल जाएंगे ना।
बच्चों ये देखो, हम थोड़ा सा और आगे आए थे ना अपने मॉन्स्टर ट्रक को लेके, तो ये हमें देखो क्या मिला, मिट्टी में हमारा एक और खिलौना चोरों ने दबा के रखा है। अब ये कौन सा खिलौना है बच्चों? तो जल्दी से हम इसकी मिट्टी हटा के देखते हैं। तो यहाँ पे हम जल्दी जल्दी से अपने खिलौने की मिट्टी हटा लेते हैं और मिट्टी को साफ कर लेते हैं। देखो बच्चों, ये तो हमारा कंस्ट्रक्शन व्हीकल है। बच्चों चोरों ने तो इसे भी चुरा लिया था। देखो कितना प्यारा ट्रक है ना। वाह बच्चों, तो ये चोरों ने ना चुरा लिया था। अब हमने ना इसको मिट्टी से अभी निकाल लिया है। तो बच्चों ये जो कंस्ट्रक्शन ट्रक है ना, अब इसका हम क्या करें? हमारे ट्रक में तो बनेगा नहीं सही से। तो ऐसा करते हैं बच्चों, ये देखो बना नहीं, इसको हम आगे रखें क्या? यहाँ रख जाएगा बच्चों ये, ठीक है, यहाँ रख जाएगा। और ये जो एरोप्लेन है बच्चों, इसको हम कहाँ रखें सही से? इसको हम यहाँ आगे रख देते हैं, ठीक है बच्चों। तो देखो यहाँ पे हमने कंस्ट्रक्शन जो अपना ट्रक था ना, उसको अपने मोस्ट ट्रक पे रख लिया है। अब हम आगे देखते हैं मिट्टी में हमारा कोई और खिलौना यहाँ पे चोरों ने दबाया है या फिर नहीं। अरे बच्चों देखो, यहाँ कुछ आपको दिख रहा होगा ना, ये क्या है बच्चों? अब मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है, तो जल्दी से इसकी मिट्टी निकाल के देखता हूँ मैं। अरे बच्चों ये कौन सा खिलौना है हमारा? अरे बच्चों देखो, ये तो हमारी टैक्सी है। अरे बच्चों चोरों ने तो इसे भी मिट्टी में दबा दिया था। अब हमने ना इसको मिट्टी से बाहर निकाल लिया है। तो देखो बच्चों कितनी प्यारी अपनी यहाँ पे टैक्सी है ना। आप लोगों को ये टैक्सी कैसी लग रही है? अच्छी लग रही है ना बच्चों? तो अब हम इस टैक्सी को बच्चों अपने ट्रक में तो रख नहीं सकते, इसमें जगह ही नहीं है। तो अब हम हमारी जो ये टैक्सी है ना, इसको यहीं साइड में रख देते हैं, ठीक है बच्चों। और हम आगे देखते हैं यहाँ पर चोरों ने हमारा कोई और खिलौना दबा के रखा है या फिर नहीं। तो आप लोगों को यहाँ कुछ दिख रहा है मिट्टी में क्या बच्चों? तो अरे बच्चों देखो, यहाँ कुछ मिट्टी में दिख रहा है। अब ये क्या है बच्चों? आप लोगों को कुछ समझ में आ रहा है ये क्या है? तो चलो बच्चों इसकी हम जल्दी जल्दी से मिट्टी हटा के देखते हैं और इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। देखो बच्चों ये तो अपनी मिनी स्कूल वैन है। अरे बच्चों चोरों ने हमारी मिनी स्कूल वैन को भी चुरा लिया था। अब इसको बच्चों हम यहाँ रख दे रहे हैं। और देखो बच्चों हमने दो अपनी गाड़ियाँ निकाल ली हैं मिट्टी से। और हमारा जो ट्रक है ना, ये तो ओवरलोड हो गया है। तो बच्चों अब ये जो गाड़ियाँ हैं ये ट्रक में तो बनेंगी नहीं। तो हम अपने ड्राइवर को बुलाते हैं और ड्राइवर से बोलते हैं, वो ड्राइवर आएगा और ये दोनों गाड़ियों को ले जाएगा। देखो बच्चों हमारा ड्राइवर आया, दोनों गाड़ियों को ले गया। अब हम आगे चलते हैं चोरों के पीछे, क्योंकि वरना चोर आगे निकल जाएंगे ना, तो हमारे सारे खिलौने लेके भाग जाएंगे। हम जल्दी से चलते हैं चोरों के पीछे, ठीक है बच्चों, चलो। अरे बच्चों देखो, हम थोड़ा सा आगे ही और आए थे चोरों के पीछे कि यहाँ पे हमें कुछ और देखने को मिला। अब बच्चों ये क्या क्या है? और चोरों ने बच्चों देखो इनको सही से दबा नहीं पाया है, क्योंकि वो इनको दबा रहे थे ना, उससे पहले हम आ गए। तो जल्दी से हम इनको निकालते हैं। तो इनकी सबसे पहले मिट्टी हटाते हैं जल्दी जल्दी। और देखो बच्चों ये क्या है? और ये देखो इसको हम बाहर निकाल के देखते हैं। और बच्चों देखो ये तो टूट गया। अरे बच्चों नहीं, ये तो टूट गया। चलो बच्चों इसको हम जल्दी से सही कर लेते हैं, इसको हम यहाँ पर लगा देते हैं, फिर ये सही हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर हम जल्दी से इसको सही कर लेते हैं। देखो बच्चों हमने इसको सही कर लिया। तो देखो बच्चों ये तो हमारा ट्रक है, देखो कितना प्यारा ट्रक है। वाह बच्चों अच्छा है ना।
चोरों ने ना इसको भी चुरा लिया था। इसी के साथ साथ ये देखो बच्चों, ये भी कुछ है, हम इसको भी बाहर निकालते हैं। और देखो बच्चों, ये तो अपनी मॉन्स्टर कार है। अरे बच्चों, चोरों ने तो हमारी मॉन्स्टर कार को भी चुरा लिया था, हमने इसको भी बाहर निकाल लिया। चोर ना इन दोनों चीज़ों को दबा जाते मिट्टी में, पर हम ना उनके पीछे जल्दी से आ गए ना, तो हमने देख लिया और चोर भाग गए हमारी चीज़ों को छोड़ के। तो अब हम इन चीज़ों को अपने घर पे कैसे ले जाएं बच्चों? तो ऐसा करते हैं बच्चों, हम अपने ड्राइवर को कॉल करके बोल देते हैं, ड्राइवर आके ले जाएगा और हमारी गैरेज में रख देगा। तो बच्चों देखो, हमारा ड्राइवर आया और हमारी गाड़ियों को गैरेज में ले जा चुका है हमारे घर पे। तो अब हम अपने ट्रक लेके वापस अपने घर पर गैरेज में चलते हैं और देखते हैं कौन कौन से खिलौने मिले हमें वापस। चलो बच्चों। अरे बच्चों, तो फाइनली हम अपने गैरेज में आ चुके हैं, जहाँ पर देखो हमारे यहाँ पर कितने सारे खिलौने चोर ले गए थे और चोरों ने इतने सारे खिलौनों को मिट्टी में दबा दिया था। देखो हम सारे खिलौनों को नीचे निकाल के रखते हैं। देखो हमारी मॉन्स्टर कार, स्कूल वैन, स्कूल बस, मिनी एरोप्लेन, टैक्सी, ट्रक, कंस्ट्रक्शन ट्रक, और देखो काफी सारे खिलौने थे ना, इन सबको चोर लेके भाग गए थे, जिनको हम वापस लेके आए और अब ये सारे खिलौने अपने हैं। ठीक है बच्चों।